नमस्कार दोस्तों, फॉर लाइफ चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे सूखी खांसी को हम कैसे दूर कर सकते हैं। खांसी अपने आप में कोई रोग नहीं है, बल्कि यह दूसरे रोगों का लक्षण हो सकता है। यह सर्दी, निमोनिया, तपेदिक या श्वास लेने में सूजन आदि रोगों से हो सकता है। खांसी 3 प्रकार की होती है: सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी और दौरे के रूप में आने वाली खांसी। तो चलिए आज हम बात करेंगे कि सर्दी लगकर होने वाली सूखी खांसी को कैसे रोका जा सकता है। इसके लिए आपको चाहिए तिल, और ये है तिल, ठीक है जी, और ये है मिश्री। मिश्री अगर धागे वाली या डले वाली मिल जाए तो सबसे बढ़िया, नहीं तो ये दानेदार मिश्री है ये भी चल सकती है। यह दोनों चीज़ें हमें आसानी से हर पंसारी की दुकान पर आराम से मिल सकती हैं। अब हमें क्या करना है, 4 छोटे चम्मच तिल लेना है, 4 छोटे चम्मच तिल और 4 ही छोटे चम्मच मिश्री के लेने हैं। अब इन दोनों चीज़ों को 1 गिलास पानी में उबालना है। 1 गिलास पानी में जब तक उबालें जब तक कि ये पानी आधा न रह जाए। यहाँ पर हमने इस मिश्रण को बनाया हुआ है। जब हम इन दोनों चीज़ों को उबालेंगे तो यह इस तरह का दिखाई देगा। अब इस पानी को ये हल्का हल्का गुनगुना हो जाए जब ये, तो इसे पी लीजिए। इस नुस्खे को उपयोग करके आप बहुत जल्दी आराम पा सकते हैं। इसको दिन में 3 बार, कम से कम 3 बार पिएं। और दोस्तों, खांसी की शिकायत में लापरवाही कभी ना करें। खांसी हो तो हर बार गर्म पानी पिएं, ठंड से बचें और गले को तर रखने के लिए मिश्री को मुंह में रखें और ठंडे पदार्थ, गन्ना, सिंघाड़ा, मूंगफली, केला, बर्फ आदि खाने से परहेज करें। खांसी को बढ़ने का मौका ना दें। तो आज हमने जाना कि तिल और मिश्री द्वारा हम खांसी को कैसे रोक सकते हैं। अगर आपको ये हमारी वीडियो पसंद आई तो लाइक करना ना भूलें, शेयर करें ताकि इस वीडियो की जानकारी और लोगों तक पहुंचे। कमेंट ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमारी नई नई वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।